बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू यूट्यूब चैनल। आज बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज़ वाली अपडेट आपको देनी है कि जो जूनियर क्लर्क, असिस्टेंट कमिश्नर और पिंडी की सीट्स थी और जो जूनियर क्लर्क वेलफेयर डिपार्टमेंट की सीट्स थी, जिनमें 9,000 कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया था और जो असिस्टेंट कमिश्नर की सीट्स थी उसमें 600 से ऊपर कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया था। उसका जो रिज़ल्ट है वो अभी आना है, बहुत ही जल्द आना है। मैं उसकी डेट्स आपको बता देता हूँ कि किस डेट को चांसेस हैं कि वो आ जाएगा। उससे पहले इसके मेरिट के हवाले से बात कर लेते हैं कि इसका मेरिट क्या रहेगा। मेरिट इसका जो रहेगा मैंने आपको बताया, पहले 2 वीडियो मौजूद हैं, आप भी बताता हूँ कि काफ़ी सर्च के बाद मैंने ये फाइंड किया है कि जो मेरिट है इसका, ये काफ़ी कैंडिडेट्स कहते हैं मेरे इतने मार्क्स बन रहे, इतने मार्क्स, इसके मुताबिक जो मेरिट होगा वो 60 होगा, 61 यहाँ तक मेरिट इसका रहेगा। दोनों जो है ना, असिस्टेंट कमिश्नर और जो रावलपिंडी वेलफेयर डिपार्टमेंट है लाहौर में, उसके दोनों के हवाले से जो इसका मेरिट है वो 60, 59, 61 यहाँ तक पीपीएससी का रहेगा। तो आपने तैयारी कर लेनी है और आपका जो रिज़ल्ट है वो अगले चंद दिनों में, 1 दिन, 2 दिन, 3, 4 मैक्सिमम दिन हैं, इनके अंदर इंशाल्लाह आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। लेकिन अभी ये पीपीएससी की वेबसाइट है, एक को भी रिज़ल्ट आए हैं, ये 2 को भी रिज़ल्ट आए हैं और ये देखें एक को भी अभी हर रोज़ के हवाले से 1 को, 2 को, 3 जुलाई को भी हर रोज़ रिज़ल्ट आ रहे हैं मुख्तलिफ। और हमारा जो टेस्ट हुआ था वो 1 जून को हुआ था, तो उसका जो रिज़ल्ट है अभी बिल्कुल आने वाला है, बिल्कुल एज पे है, क्योंकि अभी 2 जुलाई है, आज 3 हो चुकी है, तो ये बिल्कुल एज पे है। आज आ जाए, कल आ जाए, ये कह नहीं सकते, लेकिन बिल्कुल आने वाला है रिज़ल्ट। आप इसकी तैयारी कर रहे हैं, आप वेबसाइट को विज़िट करते रहें, आपका रिज़ल्ट इंशाल्लाह 2, 3, 4 दिनों में आपका रिज़ल्ट वेबसाइट पर अपलोड हो जाएगा। अब आप बात करते हैं टाइपिंग की। अभी जो रिज़ल्ट आएगा इसमें जो मेरिट लिस्ट में नाम आएंगे उनका तो बहुत अच्छा है, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ जिनका नाम आ जाएगा मेरिट लिस्ट में। जिनका नहीं आएगा वो जो दूसरी जॉब्स हैं, हर रोज़ की जॉब्स आती हैं, मैं अनाउंस करता हूँ, उनमें अप्लाई किया करें और फिर उसकी तैयारी किया करें। MES का टेस्ट है वो भी आ गया है, उसकी जो प्रिपरेशन है वो भी इस वीडियो में मौजूद है। तो पीपीएससी में हर रोज़ की नई पोस्ट आती हैं, वो शेयर होती हैं इस चैनल पे। आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी कोई नई पोस्ट आए उस पर अप्लाई करें। और जो इनका रिज़ल्ट नहीं आएगा मेरिट लिस्ट पे नाम, वो अपना जो रिज़ल्ट है वो किस तरह चेक करेंगे कि यार मेरे कितने नंबर बंदे हैं, क्यों नहीं आया नाम। वो यहाँ पे जो डीएमसी है पीपीएससी की, यहाँ पे डीएमसी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो सिंगल पेपर डीएमसी है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उनका रिज़ल्ट मैं आपको बताऊँ किस तरह चेक करना है। यहाँ पे आप अपना CNEC डालेंगे, यहाँ पे टोकन नंबर जो आपको जब आपने अप्लाई किया था तब जो मिला था टोकन नंबर वो डालेंगे और यहाँ पे आप अपनी पोस्ट सेलेक्ट करेंगे, जूनियर क्लर्क, असिस्टेंट कमिश्नर डिपार्टमेंट या दूसरा वेलफेयर डिपार्टमेंट, जो भी जिसमें भी आपने अप्लाई किया था। वहाँ पे आप जब करेंगे, क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे चेक योर रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, चेक योर रिकॉर्ड। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी DMC आपके मार्क्स जो हो जाएंगे कि आपके मार्क्स इतने हैं। तो उम्मीद है कि तमाम लोग जिन्होंने मेहनत की है इंशाल्लाह उनका नाम आएगा मेरिट में। तो रिज़ल्ट बिल्कुल करीब है, बहुत ही करीब है। और जो मेहनत मतलब नहीं कर सके, अगली बार जो नेक्स्ट पोस्ट आएंगी उनमें मेहनत करें ताकि आपका इंशाल्लाह बेस्ट हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लें जिन्होंने जूनियर क्लर्क का तो टेस्ट दिया। शुक्रिया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।